हिचकी, उचकी, और भी कई सारे वर्ड है इसको। ये क्यों आती है? हम ऐसा मानते हैं कि हमें कोई अगर याद कर रहा है तो हमें हिचकियाँ आती है या उसको हिचकियाँ आती है शायद, लेकिन एक्चुअली फिजियोलॉजी में स्पाज्मोडिक डायफ्रामेटिक कॉन्ट्रैक्शंस, इसकी वजह से हिचकियाँ आती है। कभी कभी डायफ्राम इरिटेट होता है हाइपर एसिडिटी की वजह से, या एब्डोमेन के किसी स्ट्रक्चर की वजह से इरिटेशन होती है। डायफ्राम स्ट्रांगली स्पाज्मोडिकली कॉन्ट्रैक्ट करता है, जिसकी वजह से ये हिचकियाँ आती है।